बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं HSS न्यूज़ और मैं हूं हसनैन अली। नाज़रीन, अलीमा खान की फ़ंड रेजिंग पर पाबंदी, क्या तालीम दुश्मनी भी अब हुब्बुल वतनी कहलाएगी? इमरान खान के बेटे चीख रहे हैं कि वालिद को फांसी की धमकियां दी जा रही हैं और दूसरी तरफ कुछ ज़मीर फरोश खुशखबरियां सुना रहे हैं। इंसाफ नहीं हो रहा, इंतकाम बांटा जा रहा है और फिर कहा जाता है कि सब कुछ नॉर्मल हो चुका है। जो समझते हैं कि मई या जून में खान रिहा होगा, वो ये बताएं कि अलीमा खान को इस्तिस्ना क्यों नहीं मिला। नाज़रीन, सहाफ़ी हो या तज्ज़ियाकार हो जो आजकल ठंडी हवाओं की बातें कर रहे हैं, उन्हें शायद गर्मी का असल एहसास नहीं हो रहा। आज पिंडी और इसके इर्द गिर्द इलाकों में दर्जा हरारत 40 से 42 डिग्री तक जा पहुंचा है। जहां दरख्त नहीं, जहां हरियाली नहीं, वहां ज़मीन दहक रही है। ऐसे में अगर आपको लगता है कि किसी जेल की दीवारों में एक कैद शख्स ठंडी हवा खा रहा है, तो या तो आपको हकीकत का इल्म नहीं या आप जानबूझकर झूठ बेच रहे हो। ज़रा तसव्वुर करें, इमरान खान इस वक्त एक ऐसे सेल में बंद है जो तंदूर की तरह दहक रहा है, जहां ना हवा है, ना साया, ना आराम। ये है वो ठंडी हवाएं जिसका जिक्र आप बार बार बड़े एतमाद से करते हो। ये है वो कैद जहां एक बुजुर्ग मुल्क का साबिक वजीर आज़म दिन रात गुजार रहा है। ये बयानिया इस वक्त तबाह हो जाता है जब हम देखते हैं कि इमरान खान अकेले नहीं, इनके हमरा वो बुजुर्ग रहनुमा भी कैद हैं जिन्होंने एक अरसा सियासत को उम्र दी है, कौम की खिदमत की है। डॉक्टर यास्मीन राशिद, सेनेटर एजाज, शफकत महमूद, उमर चीमा, मियाँ महमूद रशीद और शाह महमूद कुरैशी, सब की उम्रें 70 के लगभग हैं या शायद इससे ज़्यादा हों, लेकिन वो आज भी उन्हीं दहकते सेलों में बंद है, बग़ैर ज़मानत, बग़ैर रहाई। जैसे किसी ने ये जुर्म किया है कि वो इमरान खान के नज़रियाती साथी हैं। इन हालात में अगर कोई डील या मुज़ाकरात की नवीद सुना रहा है या नवीद दे रहा है, तो वो दरअसल अवाम की आंखों में धूल झोंक रहा है। दूसरी तरफ अदालत का वो फैसला भी सामने आ गया जिसने अलीमा खान की नमल यूनिवर्सिटी के लिए बैरून मुल्क फंड रेजिंग की इजाज़त को मुस्तरद कर दिया। एक बहन जो अपने भाई के कैम करदा तालीमी अदारे के लिए अतियात जमा करना चाहती है, उसे भी अदालत के दरवाजे से खाली हाथ लौटना पड़ता है। इमरान खान की बहन होना ही जुर्म बन चुका है। क्या अब रिश्तेदारी भी दहशत गर्दी के ज़ुमरे में आ चुकी है? क्या नमल यूनिवर्सिटी जैसा अदारा जो मुल्क के नौजवानों को तालीम दे रहा है, अब उसे भी शक की नज़र से देखा जाएगा? अगर वाकई मुल्क में डील हो चुकी है, अगर इमरान खान को रहा किया जा रहा है, अगर सब कुछ तय हो चुका है, तो फिर अलीमा खान की फंड रेजिंग की इजाज़त उनको क्यों नहीं दी गई? ये इस बात की अलामत है। हकीकत ये है कि ये सब कुछ तहरीक रहाई को नाकाम बनाने के लिए हो रहा है, तहरीक इंसाफ के कारकुनों के हौसले तोड़ने के लिए हो रहा है और सबसे बढ़कर इमरान खान की कुर्बानी को मशकूक बनाने की एक नाकाम कोशिश की जा रही है। कोशिश ये की जा रही है, ये तासर दिया जा रहा है कि जैसे इमरान खान को डील करने के लिए जा रहा है। ये सिर्फ एक अदालती फैसला नहीं, ये एक पैगाम है। हम ना पढ़ते हैं, ना आपको पढ़ने देंगे, ना जीने देंगे, ना आज़ाद छोड़ेंगे। लेकिन अब कौम जाग चुकी है। अब ये सिर्फ एक शख्स या जमात की लड़ाई नहीं, बल्कि एक नज़रिए और एक निज़ाम को बदलने की जंग है। अंडस वाटर ट्रस्टी अब भी मुअत्तल है, नहरें खुशक हो रही हैं, भारत की तरफ से पानी की रवानी को बंद कर दिया गया है ताकि हमारी ज़राअत को मफलूज किया जाए, हमारी ज़मीनों को बंजर किया जाए और हमारी कौम भूख और प्यास से नडाल हो जाए। ये सिर्फ एक माहौलियाती बहरान नहीं, ये एक खामोश जंग है जो हमारी बका के ख़िलाफ़ लड़ी जा रही है। इस सब के बावजूद अगर कोई ये कहे कि ठंडी हवाएं चल रही हैं, तो ये सिर्फ खुद फरेबी है, क्योंकि ठंडी हवाएं तब चलती हैं जब उम्मीद हो, जब बेहतरी की कोई किरण नजर आए। लेकिन यहाँ तो हर तरफ, हर सिमत से यही पैगाम आ रहा है कि तुम्हें खामोश किया जाएगा, तुम्हें दबाया जाएगा, तुम्हारे मुंह पर शापर चढ़ाकर तुम्हारी सांस को बंद कर दिया जाएगा। इमरान खान के बेटे चीख चीख कर कह रहे हैं कि हमारे वालिद को जेल में फांसी की धमकियां दी जा रही हैं, और दूसरी तरफ मीडिया पर वही पुराने वारदाती लफाफा बरदार तज्ज़ियाकार बड़े आराम से बैठकर बता रहे हैं कि सब कुछ तय हो चुका है, सब ठीक हो जाएगा। लेकिन हकीकत ये है कि अगर किसी मुल्क में तालीम जुर्म बन जाए,
अगर किसी यूनिवर्सिटी के लिए फंड जमा करना दहशतगर्दी बन जाए, अगर किसी बहन को भाई से मोहब्बत करने पर अदालत से दुत्कारा जाए, तो वहाँ कोई ठंडी हवाएं नहीं चलती। वहाँ सिर्फ गुलामी, जबर और इंतकाम की सड़ती हुई बदबू फैलती है। इस बदबू को रोकने के लिए कौम को खड़ा होना होगा, आवाज़ उठाना होगी और ये फैसला करना होगा कि ये सब आज़ाद मुल्क में जीना चाहते हैं या गुलामी की जंजीरों में सिसकना चाहते हैं। ये वक्त है सोचने का, बोलने का और इस जद्दोजहद को मुकम्मल करने का जो इमरान खान ने शुरू की, क्योंकि अब ये सिर्फ इनकी कैद की बात नहीं, ये कौम के ज़मीर की कैद का सवाल है। नाज़रीन, अब तक के लिए इतना ही, मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।